जब भी छींक आए तो ये काम ज़रूर करें। अस्सलाम वालेकुम भाइयों, आज है मेरा 19 डेज सुन्नत चैलेंज का डे 56। तो सुबह उठते ही मिसवाक करता हूँ, फिर सहरी करने के बाद नमाज अदा करता हूँ और कुछ देर आराम करता हूँ। फिर जब उठता हूँ तो मुझे छींक आती है तो मैं अपने मुंह पर हाथ रखते हुए आवाज़ को धीमे करने की कोशिश करता हूँ, जो कि हमारे नबी की सुन्नत है। और हमारे नबी फरमाते हैं जब छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह कहो और जो इसे सुने वो यारहमुकल्लाह कहे, क्योंकि एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर 5 हुकूक है। उनमें से एक छींकने वाले के अल्हम्दुलिल्लाह कहने पर यारहमुकल्लाह कहना है। तो भाइयों, जब भी छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर कहे और छींकने वाले के अल्हम्दुलिल्लाह कहने पर यारहमुकल्लाह ज़रूर कहे।